ठीक है, सील बंद है। सील तोड़ी जाएगी इसकी, अंदर से मोबाइल लेगा वन प्लस का। क्या बात है, क्या बात है। बिल भी है, बिल भी है, साथ में ये बिल है। सील तो बंद है भाई, सील बंद है। माहौल भी बढ़िया है, चाय भी बन रही है। इसके साथ ही प्रभात को ऐसे थोड़ी जाने देंगे। खा लो सर, क्या खाना। वन प्लस आ गया, वन प्लस आ गया, वन प्लस आ गया। ठीक है ना? ठीक है जी, ठीक है।